अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल बासित। तो वेलकम करता हूं आपको अपने यूट्यूब चैनल में। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे, खूब अच्छे से अपने परिंदों का ख्याल रख रहे होंगे जी। आज अपने कबूतरों को कुछ दवाई डालने लगा था, क्योंकि कबूतरों में ना नज़ला और वो खांसी वाला सिस्टम आ रहा था। पहले भी एक दो कबूतरों में था, लेकिन ये ऐसी नामुराद बीमारी है कि जनाब ये आपके पूरे पिंजरे में जो है ना, जितने कबूतर हैं उन सबको हो के एक बार जाती है। तो कुछ को एथ्रोसिन दूंगा और कुछ को जनाब डॉक्सीसाइक्लिन का वो सबको ही कैप्सूल पानी में डाल के सबको पिला देंगे। तो आपको दिखाता हूँ कैसे पिलाते हैं और कैसे उसको दवाई देते हैं। और इंशाल्लाह जब ये दोबारा सेट होंगे फिर आपके साथ दोबारा अपडेट शेयर की जाएगी इनकी। तो चलते हैं, दिखाते हैं आप। तो ये दोस्तों 5 लीटर वाली बोतल है मेरे पास। इसमें तकरीबन 2.5 लीटर पानी है, आधी भरी है इसको। तो इसमें तकरीबन 4 कैप्सूल जाएंगे डॉक्सीसाइक्लिन वाले। ये जनाब कैप्सूल है, आपके साथ पहले भी शेयर किया हुआ है। 100 mg के कैप्सूल हैं। ये 4 डलेंगे 2.5 लीटर पानी में, ठीक है जी। ये दूसरा, आप बोतल में डायरेक्ट मिक्स कर सकते हैं। मैं नीचे से डाल रहा हूँ ताकि ज़रा ये जल्दी पी जाएँ ये वाला पानी। पानी का सोर्स तो एक ही है, ऊपर डालें या नीचे, लेकिन ये इससे जल्दी पी जाएंगे। मेरी 4 कैप्सूल हो गए हमारे। इसको हल्का सा हिलाएंगे ताकि ये ज़रा थोड़ा सा मिक्स हो जाए। अब कबूतरों को डालते हैं। कबूतरों को दाना मैंने ऑलरेडी डाल दिया है, तो ज़रा थोड़े से प्यासे रखे हैं ताकि ये जल्दी से पानी ये पी जाएंगे, वरना नखरा करेंगे। ये देखिए जनाब, पानी रख दिया। कबूतर प्यासे थे, इस वजह से जो है ना ये लपक रहे हैं। ये एक चूल्हा भी बच्चों ने लिया हुआ था, जो बाज़ार गली से मिल जाता है 5-10 वाला, वो ही है। ये इनके अंदर ही छोड़ा हुआ। ये माशाल्लाह से आप देख सकते हैं कबूतर पानी पी रहे हैं। और अभी आपको दिखाता हूँ जिनको खांसी है वो भी पी लें एक बार, फिर उनको एथ्रोसिन की गोली का चौथा हिस्सा देंगे। आज ज़रा तो 3-4 कबूतर नज़र आए हैं मुझे, वो खौं खौं करते हुए, इस वजह से जो है ना दोबारा से ये डाल रहा हूँ। इंशाल्लाह ये 10 होते हैं। कल 4 डालेंगे, परसों 2 डालेंगे और 3 दिन में इनको कोर्स करवा के ख़त्म कर देंगे। इंशाल्लाह बेहतर हो जाएंगे। फिर आपसे रिज़ल्ट शेयर करूँगा। 3 दिन के बाद दोबारा वीडियो बनाऊँगा। और अब जो कबूतर खांसने वाले हैं उनको भी करता हूँ, दवाई दारू उनका भी करते हैं और आपके साथ शेयर करता हूँ। दोस्तों ये कबूतर है, अगर ये सुना सके मेरा माइक आवाज़ तो ये इसमें से काफ़ी ये आवाज़ कबूतर की है। ये जनाब ये बच्चा पाल रहा है, तो इसको जनाब देते हैं जी। ये जनाब ये पहले भी आपसे शेयर किया, इसका ये नाम देख लें, ठीक है। ये गोली हमने चौथा हिस्सा लेना है। 4 दिन में 1 गोली एक कबूतर के लिए काफ़ी है। इंशाल्लाह कबूतर आपका पहली खुराक से सेट हो जाएगा, लेकिन जो पक्का ट्रीटमेंट है वो 1 गोली पूरी आपने कबूतर को देनी है। ये जनाब ये चौथा हिस्सा है, ये इस कबूतर को दे दिया, ठीक है जी। अकेले ज़रा वीडियो बनाना साथ दवाई दारू करना थोड़ा सा मुश्किल काम है।
इसमें वीडियो आगे पीछे भी हो सकती है। तो ये जनाब इसको दे दिया। इंशाल्लाह इसकी 2-3 दिन के बाद का रिज़ल्ट भी आपके साथ शेयर करूँगा। अभी भी आप सुन सकते हैं ये आवाज़ें निकाल रहा है, ये देख। तो इंशाल्लाह ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा। आपके पास भी ऐसा कोई कबूतर हो तो जनाब उसके लिए यही ट्रीटमेंट बेहतरीन ट्रीटमेंट है इंशाल्लाह। बाकी तो जनाब 3 दिन के बाद इसकी अपडेट आपके साथ शेयर करूँगा इंशाल्लाह। जो भाई चैनल पे नया, चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, दोस्तों के साथ सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। उम्मीद है दोस्तों को आज की वीडियो पसंद आएगी। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।